वहीं पीएम मोदी के मुजरे वाले बयान पर बड़ा बवाल हो गया है। पीएम मोदी, आप कुछ लेते क्यों नहीं? मछली, मटन, मंगलसूत्र और मुजरा क्या क्या पीएम की भाषा है? वहीं संजय सिंह ने बताया, सड़क छाप भाषा ये शायद सूरज के नीचे भाषण देने से उनके दिमाग पर बहुत अधिक प्रभाव पड़ा है। अब मोदी अपना असली रूप नहीं छिपा सकते। दोस्तों, मैं शाहरुख खान और आपका हमारे इस चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, लोकसभा चुनाव 2024 को लेकर प्रधानमंत्री मोदी 7वें चरण की वोटिंग से पहले आखिरी वक्त में धुआंधार प्रचार कर रहे हैं। मोदी लगातार अपनी रैलियों और रोड शो के जरिए विपक्षी दलों पर हमलावर हैं। वहीं पीएम मोदी के मुजरे वाले बयान पर बड़ा बवाल हो गया है, जिसके चलते विपक्षी दलों ने पीएम मोदी की जमकर आलोचना की है। दरअसल बिहार के काराकाट में एक चुनावी सभा के दौरान प्रधानमंत्री मोदी ने आरजेडी पर हमला बोलते हुए कहा कि लालटेन लेकर जो मुजरा करने वाली जमात है, ये बिहारियों के अपमान के बाद भी कांग्रेस के चरण चूम रही है। उन्होंने कहा कि कांग्रेस के खिलाफ एक शब्द ही बोलने को तैयार नहीं है, आरजेडी में हिम्मत नहीं है और वो बिहारियों के अपमान पर कांग्रेस को एक भी शब्द नहीं बोल पाए। पीएम मोदी, आप कुछ लेते क्यों नहीं? प्रधानमंत्री मोदी के इस बयान पर कांग्रेस नेता पवन खेड़ा ने हमला बोला है। उन्होंने कहा कि आज मैंने प्रधानमंत्री मोदी के मुंह से मुजरा शब्द सुना। मोदी जी, ये कैसी मनस्थिति है? आप कुछ लेते क्यों नहीं? अमित शाह और जेपी नड्डा जी शायद सूरज के नीचे भाषण देने से उनके दिमाग पर बहुत अधिक प्रभाव पड़ा है। दूसरी ओर टीएमसी नेता और सांसद साकेत गोखले ने भी पीएम मोदी की आलोचना करते हुए कहा कि नारी शक्ति से आदमी या मुजरा जैसे शब्दों पर इस्तेमाल करने पर उतर आया है। टीएमसी सांसद गोखले ने आगे कहा कि 10 साल के पीआर और यानी पब्लिसिटी और सावधानी पूर्वक तैयार की गई छवि के बाद अब मोदी अपना असली रूप नहीं छिपा सकते। वहीं संजय सिंह ने बताया, सड़क छाप भाषा। साकेत गोखले ने पीएम मोदी के बयान पर कहा कि इतनी घटिया भाषा है, यह सोच के भी डर लगता है कि प्रधानमंत्री के रूप में अपनी विदेश यात्राओं के दौरान वो क्या क्या कहते होंगे। वहीं आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सांसद संजय सिंह ने भी कहा कि प्रधानमंत्री के बारे में मैं बार बार इस बात को कह रहा हूं कि उनकी भाषा जो है वह प्रधानमंत्री की भाषा नहीं है, वह सड़क छाप व्यक्ति की भाषा है। संजय सिंह ने पीएम मोदी को लेकर आगे कहा कि एक सड़क छाप व्यक्ति अगर ऐसी बातें बोलता तब तो समझ में आता है। देश का प्रधानमंत्री अगर यह भाषा बोल रहा है तो इससे ज़्यादा दुर्भाग्यपूर्ण इस देश के लिए कुछ नहीं हो सकता है। वहीं आरजेडी नेता मनोज झा ने भी पीएम मोदी ने कहा कि यानी पीएम मोदी जो कह रहे हैं उससे चिंतित हूँ, मैं अब उसके बारे में सोचता हूँ। मनोज झा ने भी बोला उन पर हमला। आगे मनोज झा ने कहा कि कल तक हम उनसे असहमत थे, अब हमें उनकी चिंता हो रही है। मैंने हाल ही में कहा था कि वह भव्यता से भ्रम का शिकार हो रहे हैं। मछली, मटन, मंगलसूत्र और मुजरा क्या क्या पीएम की भाषा है? मनोज झा ने कहा कि पहले प्रधानमंत्री ने असहमत होता था, अब मुझे प्रधानमंत्री की चिंता हो रही है। वे मेरे देश के प्रधानमंत्री हैं, दुनिया में क्या सोचा जा रहा होगा? मेरे देश के प्रधानमंत्री की राजनीतिक जुबान कैसी है? कौन सी फिल्में देख देख कर ये डायलॉग लिखे जा रहे हैं? मनोज झा ने आगे कहा कि अगर कोई ये कहने लगे कि मैं दैव रास्ते से आया हूँ, यानी मोदी जी का कुछ दिन पहले गोदी मीडिया चाटुकारिता को एक इंटरव्यू दिया गया था, उसमें मोदी जी कहते कि मैं बायोलॉजिकल नहीं हूँ, दैव अवतार हूँ, मुझे ईश्वर ने भेजा है, मेरे जन्म बायोलॉजिकल तरीके से नहीं हुआ है। अगर हम और आप ये बात कहें तो लोग कहेंगे इसे डॉक्टर के पास ले जाओ क्योंकि इनका दिमाग ख़राब हो गया है। लगता है कि मोदी जी का गर्मी में टेम्परेचर कुछ ज़्यादा दिमाग का बढ़ गया है। दोस्तों, आपको वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं और हाँ, वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। इस चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो फिर मिलते हैं एक नई खबर के साथ, तब तक के लिए हमें इजाज़त दें। जय हिंद।